हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो मैं फर्स्ट टाइम मोटो ब्लॉग कर रही हूँ। तो भाई मतलब फर्स्ट टाइम मोटो ब्लॉग तो आप लोगों को पता ही है भाई, थोड़ा सा घबराहट तो होता है। और मैं त्रिपुरा से हूँ, त्रिपुरा में वो अगरतला से हूँ मैं। तो मैं मोटो ब्लॉग करना चाहती हूँ, तो भाई आप लोग अगर सपोर्ट करते हो तो बढ़िया बढ़िया ब्लॉग आएगा। तो ये मेरा NS160। तो मैं अभी आया उधर गैस स्टेशन पर आया था, उधर तो कोई नहीं है, मैं अकेला आया था। ये अकेला मतलब छोटा सा राइड करने के लिए आया। सनराइज में तो बंदा आता है, चक्कर इतना आसान जगह भाई, खतरनाक। इधर रील शूट करने के लिए बंदा आता है, लेकिन वो अभी दोपहर वाला टाइम है ना, इसके लिए नहीं आता है भाई बंदा। और जो जिसका टाइम नहीं है वो इस टाइम पर आता है। मतलब मेरा भी तो इतना भी टाइम नहीं है, मैं अभी आया सिंगल राइड। तो चलो भाई, ज़्यादा बात ना करके चलते हैं अभी। तो हमारा चलो भाई। अरे भाई बाइक पर पेट्रोल भी नहीं है ब्रो। तो भाई मैं फर्स्ट टाइम ब्लॉगिंग कर रही हूँ ना, तो भाई आप लोग तो जानते हैं यार बोलो। और मेरा तो माइक भी नहीं है ब्रो, साउंड थोड़ा अलग आएगा।